अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो मैं आपको वेलकम करता हूँ आपके अपने चैनल टेक किंग स्टूडियो में। तो आज का टॉपिक है कि किस तरह जो हम वीडियो रिकॉर्ड करते हैं तो माइक्रोफोन से जो बजिंग नॉइस आती है तो उसे किस तरह से ख़त्म किया जाए, कैसे फिक्स किया जाए। तो उसके लिए सबसे पहले आप सर्च बार में आकर इधर टास्क बार के तो सेटिंग पे चले जाएंगे। इधर से डिस्प्ले में, इधर से आगे से साउंड में, इधर से चेक करेंगे कि आपका ऑडियो डिवाइस वीक इस पे होना चाहिए जो आप यूज़ कर रहे हैं। तो इधर देखें माइक्रोफोन भी वही होना चाहिए। इधर से आप अपना टेस्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो चलते हैं आगे। इधर से आप पहले टेस्ट कर लें कि माइक प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं। अभी मेरा वर्क कर रहा है। तो आगे चलेंगे एडिशनल डिवाइस प्रॉपर्टीज़ में। इधर से यूज डिवाइस इनेबल रखेंगे। आगे से लिसन में जाकर लिसन टू दिस डिवाइस कर लेंगे और यहाँ जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर लें, जो आप यूज़ कर रहे हैं वही। और आगे लेवल्स में जाएं, इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और उसके अलावा फिर इधर इधर आप अपनी क्वालिटी को बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं। तो इधर इसे अप्लाई करके ओपन कर सकते, ओके कर सकते हैं। तो इस तरह उम्मीद है आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होगी। मेरी भी यही प्रॉब्लम थी जो मैंने कुछ ही देर पहले सॉल्व की। तो मैंने सोचा चलो इस पे वीडियो बना दें, लोगों की हेल्प भी हो जाएगी।